हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त नवीन और आप देख रहे हैं टेक ग्रिप। आज वाली इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं आपके एंड्रॉयड से जुड़ी एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। तो गाइज, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हो और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है, तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। इसके साथ ही गाइज इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, आज वाली इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, हमारी ये वीडियो होने वाली है Redmi Mi के मोबाइल के ऊपर। तो गाइज, जो लोग Redmi Mi का कोई भी मॉडल यूज कर रहे हैं, चाहे वो ओल्ड हो या फिर गाइज वो लेटेस्ट मॉडल यूज कर रहे हो, अगर साउंड से रिलेटेड उनके सामने कोई भी प्रॉब्लम या फिर इशू आता है तो गाइज उसका सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर कंप्लीटली बताने वाला हूँ। दोस्तों, क्या हो जा रहा है, क्या होता है जब आपका कोई फ्रेंड आपको कॉल करता है तो गाइज आपको वो साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, वो साउंड आपको नहीं आता है, या फिर गाइज आप YouTube पर जाते हैं और यहाँ पर कोई वीडियो प्ले करने के लिए जाते हैं और आपको यहाँ पर भी साउंड नहीं आता है। तो गाइज आपको सिर्फ वीडियो ही प्ले होती दिखती है लेकिन आपको यहाँ पर साउंड शो नहीं होता है। तो गाइज, अगर आप भी फेस करें इस प्रकार की प्रॉब्लम को तो गाइज आपको हमारी इस वीडियो को एंड तक देखना है। इसी के साथ ही गाइज मैं एक और बात बताना चाहूँगा, ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है जिन्होंने अपने MIUI को 13 के अंदर अपडेट कर लिया है। देखिए, मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर जो MIUI की जो लेटेस्ट अपडेट आई हुई है। जैसे सेटिंग पर जाते हैं, अबाउट फ़ोन पर जाते हैं, हम अपडेट पर क्लिक कर देते हैं। तो गाइज यहाँ से अगर आपने इस वाले वर्जन को, इस वाले सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लिया है तो गाइज उन लोगों के सामने भी एक प्रॉब्लम फेस हो जा रही है। क्या होता है गाइज, उनका जो साउंड है वो ऑटोमेटिकली डाउन जा रहा है, ऑटोमेटिकली वो बंद हो जा रहा है। अगर वो वीडियो प्ले करने के लिए जाते हैं तो उनको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है। तो गाइस, ज़्यादा समय न गवाते हुए शुरू कर लेते हैं अपनी इस वीडियो को। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको 2 से 3 ऐसे स्टेप बताऊंगा जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो 101% जो आपकी प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन होने वाला है। क्योंकि गाइज MIUI 13 अपडेट कर लेने के बाद जो मेरा छोटा भाई था उसके फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम आ गई थी, उसको साउंड का इशू फेस हुआ था। तो गाइज उसका प्रॉब्लम का सोल्यूशन किस तरह से हमने किया था वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो गाइज ये वीडियो सभी के लिए है, चाहे कोई पुराना मॉडल यूज कर रहा है या फिर नया यूज कर रहा है, या किसी ने सॉफ्टवेयर अपडेट कर लिया है या नहीं किया है। ये जो मेथड बताऊंगा ये सभी के लिए कारगर होने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, जो आपका सेटिंग है इसको ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन हो जाने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल कर देना है और यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन आपको ढूंढना है वो है साउंड एंड वाइब्रेशन का। आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। आपको यहाँ पर 3 ऑप्शन दिखाई देंगे, मीडिया, रिंगटोन, अलार्म। तो गाइज अलार्म को तो आपको छोड़ देना है। जो यहाँ पर मीडिया एंड रिंगटोन है तो आपको इनको यहाँ से चेक कर लेना है कि कहीं ये यहाँ से इस तरह से म्यूट तो नहीं है। अगर ये म्यूट है तो गाइज आपको इनको यहाँ पर सेट कर देना है। उसके बाद गाइज आपको थोड़ा सा जैसे ही नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर 2 ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, वो है साइलेंट मोड और साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड। तो गाइज क्या होता है, अगर इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन आपका इनेबल है तो गाइज आपका जो साउंड है वो म्यूट में चला जाएगा। अगर आपको कॉल आती है तो वो सुनाई नहीं देगी, या गाइज आप कोई वीडियो प्ले करने के लिए जाएंगे तो आपको आवाज़ सुनाई नहीं देगी। तो गाइज आपको मेक श्योर यहाँ से ध्यान रख लेना, इन दोनों में से अगर कोई भी ऑप्शन आपका इनेबल है तो आपको उसको डिसेबल कर देना है। तो गाइज कुछ इस तरह से आपको इन दोनों को डिसेबल कर देना है। आप नीचे पढ़ सकते हैं साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड, गेम्स, म्यूजिक, वीडियो एंड अदर ऐप्स। तो गाइज यहाँ से आपको इन दोनों को ऑफ कर लेने के बाद, तो गाइज जो हमारे भाई वाली प्रॉब्लम थी MIUI 13 अपडेट कर लेने के बाद उनको प्रॉब्लम यहाँ से हुई थी, उनका जो ऑटोमेटिकली ये साइलेंट मोड पर चला गया था, जिसके बाद हमने यहाँ पर आकर इन दोनों को ऑफ कर दिया था और उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी थी। तो गाइज अगर जिन लोगों की प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व नहीं होती है तब उनको एक नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ जाना है। आपको यहाँ से बैक आना है। आपको सेटिंग के अंदर ही ऊपर अबाउट फ़ोन वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपको यहाँ ऑल स्पेक्स पर चले जाना है और यहाँ पर आपको ढूंढ लेना है कर्नल वर्जन। आपको 6 से 7 बार इस पर टैप करना है, कुछ इस तरह से। तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस निकल कर आ जाएगा। आपको यहाँ से जांचना है कि आपका जो स्पीकर है वो सही है या नहीं है। यहाँ से आपको पता चल जाता है कि आपके सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम है या फिर हार्डवेयर के अंदर प्रॉब्लम है। तो गाइज आपको यहाँ पर स्पीकर वाले ऑप्शन ढूंढ लेने हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं बॉटम स्पीकर और टॉप स्पीकर। मैं पहले तो बॉटम स्पीकर पर क्लिक करूँगा और यहाँ से गाइज आपको अक्सर सुनाई देंगे। देखिए मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ। अगर आपका स्पीकर ठीक है तो आपका पास वाला ऑप्शन इनेबल हो जाएगा और आपको यहाँ पर पास लिखा हुआ मिलेगा ग्रीन कलर के अंदर। तो आपको पता चल जाएगा कि आपका स्पीकर यहाँ से प्रॉपरली वर्क कर रहा है, हार्डवेयर प्रॉब्लम आपके मोबाइल के अंदर नहीं है। यहाँ से एग्जिट हो जाने के बाद गाइज आपको एक और चीज़ को यहाँ पर चेक करना है। आपको यहाँ से बैक आ जाना है। सेटिंग के अंदर ही सर्च बार में आपको यहाँ पर सर्च कर देना है
ऑडियो बैलेंस। जैसे ही आप यहाँ पर ऑडियो बैलेंस सर्च करते हैं तो ये ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। आपको राइट और लेफ्ट अगर ये ज़्यादा या कम हो रखे हैं तो आपको इसको सेंटर के अंदर ही सेट करना है। क्या होता है ये गाइज, अगर आप राइट ज़्यादा करेंगे तो आपको लेफ्ट वाले स्पीकर की जो आवाज़ है वो कम आने लगेगी, और लेफ्ट में ज़्यादा करेंगे तो इस तरह से प्रॉपरली आपको दोनों स्पीकर से आवाज़ प्रॉपरली नहीं आएगी। तो गाइज आपको इन दोनों को सेंटर में रखना है यहाँ से। तो गाइज इस तरह से भी आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाता है। तो दोस्तों आज वाली इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जितने भी स्टेप बताए हैं आपको उनको फॉलो कर लेना है। और गाइज जो टेस्ट वाला मैंने आपको बताया था, अगर आपके टेस्ट पास हो जाते हैं तो गाइज आपका मोबाइल अच्छे से काम कर रहा है, जस्ट आपको सेटिंग की ज़रूरत है। अगर आपको वहाँ से टेस्ट फेल हो जाता है तो गाइज हो सकता है आपके मोबाइल के अंदर हार्डवेयर की प्रॉब्लम हो, तो आपको उसको सर्विस सेंटर पर लेकर जाना होगा, जहाँ से गाइज आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर दिया जाता है। अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई इशू होगा तो वो गाइज हमारे द्वारा बताए गए स्टेप से आपकी सॉल्व हो जाते हैं। तो गाइज आज वाली इस वीडियो के अंदर मेरे को आपको जस्ट इतना ही बताना था। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, लव यू ऑल, टेक केयर।